Hello students, welcome to our Sunrise Digital YouTube channel. You must be subscribe our channel, like and share it also. So let's begin with the video. Today we will start the first standards. Second poem is that nature. Poem name is that nature. So look at the picture carefully to the page number 2. पिक्चर में आपको क्या दिखाई दे रहा है? सब नेचुरल थिंग्स है यहाँ पे, जैसे कि सन है, क्लाउड्स है, रेनबोज है, ट्रीज है, बर्ड्स अल्सो है. ये सब क्या है? नेचुरल थिंग्स. सो नेचर ने हमें ये सब कुछ दिया है. वो कैसा है यहाँ हम देखेंगे. सो लिसन, सिंग एंड एक्ट. नेचर इज अ माइट, नेचर इज अ स्ट्रॉन्ग, नेचर इज अ ब्यूटी एंड नेचर इज अ मूडी. मीन्स नेचर कैसा है? बहुत माइंड है, स्ट्रॉन्ग है, शक्तिमान है. माइटी मीन्स बहुत सारी हिम्मत कुवत है नेचर में. स्ट्रॉन्ग है, ब्यूटी मीन्स सौंदर्यता है, और मूडी मीन्स कभी हमें रेन आती है, कभी समर वेकेशन आता है, कभी रेनी सीजन आता है, कभी ठंडी होती है. मीन्स नेचर इज़ अ मूडी. हर एक बार वो क्या हो जाता है? चेंज हो जाता है. सो नेचर इज़ अ मूडी अल्सो. नेचर इज़ अ स्मार्ट, नेचर इज़ अ ब्लू, नेचर इज़ अ ग्रीन, नेचर इज़ अ ट्रू. नेचर कैसा है? स्मार्ट है, बहुत अच्छा है, सब कुछ बहुत अच्छा है. नेचर में ब्लू कलर का अपना स्काई भी है. ग्रीन मीन्स कभी ग्रीनरी, हरित क्रांति होती है जैसे कि रेनी सीजन में, और कभी ये क्या होता है लेकिन ट्रू होता है. मीन्स रेनी सीजन में रेन ही आता है. मीन्स नेचर इज ऑल्सो ट्रू. ओके, लास्ट लाइन देखो. नेचर इज अ यू, नेचर इज अ मी, नेचर विल बी फॉर एवर बी फ्री. लेकिन नेचर कैसा है? यू ऑल्सो नेचर. मीन्स हमें किसने बनाया है? नेचर ने बनाया है, भगवान ने बनाया है. तो नेचर इज अ मी. You and me also become by nature. So nature will be forever be free. और नेचर कैसा है? बहुत फ्री है, उसको कोई बंधन नहीं है. जैसे भी वो बोलता है वैसे हो जाता है. मीन्स रेनी सीजन में रेन आती है, समर वेकेशन में समर होता है, विंटर में विंटर होता है. सो इट्स अ नेचुरल थिंग्स एंड ऑल दीज थिंग्स आर ट्रुथ एंड फॉरएवर एंड फ्री. जैसे भी है वो अपने अपने में है. तो natural and natural things are very truth and useful for you, and without nature, without natural things we cannot alive. So all these things are happen in nature. So we will see this poem. Understood it all of you? Understood? Okay, you must be like, share and subscribe our channel. We will stop here today. Bye.